السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جی شاہین بہن، آج جو ہے عقائد دو تین عقیدے ہی پڑھاتے ہیں، کیونکہ عقیدے کم ہوئے ہیں تو فہم رمضان کورس شروع ہو گیا تھا، پھر جو ہے خیال یہ آیا کہ شعبان کا یہ مہینہ، شوال کا یہ مہینہ ختم پر ہے، ذی قعدہ درمیان میں، پھر ذی الحجہ بقرعید کا بھی مہینہ ہے، بقرعید کے مہینے سے متعلق یعنی ذی الحجہ میں ایک اہم ترین عبادت قربانی بھی ہوتی ہے، اور بھی تو قربانی ایک عظیم عبادت ہے، اس کے کرنے کا فضیلت، آداب، اہمیت، نہ کرنے پر کیا وعیدے ہیں، اس سلسلے میں سوچ رہے تھے کہ آپ حضرات کو قربانی سے متعلق بھی کچھ نہ کچھ کہہ دیا جائے اور بتا دیا جائے، پڑھا دیا جائے، چنانچہ اس سے متعلق کچھ مواد اکٹھے کیے، نوٹس بنائے، جو فہم قربانی کورس کے نام سے، لہذا اس کو شروع کرنے کا ارادہ ہے، اور لیکن اس سے پہلے ضروری ہے کہ آپ سب لوگوں کی رضامندی اور جو ہے رائے کو لے لیا جائے، اور میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ شوق مدھم پڑ گیا ہوگا آپ لوگوں کا، اور یقیناً لگا بھی ایسا، کیونکہ صرف تین ہی لوگ ہیں، انوشا ارم ہیں، کنیز زینب ہیں اور شاہین، اس کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں ہے، تین آپ ہیں، چوتھا میں ہوں، بعد باقی کے سب جو ہے ناغا، اور یقیناً آپ کی غیر حاضری اور موجود نہ ہونے کی وجہ ہم ہی ہیں، ہمیں اپنی کمی کا اعتراف، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو رمضان المبارک کا لمبا ٹائم گیپ میں ہوا، دوسرا پھر عید کا مہینہ لگا تو عید کی خوشیوں میں، اور پھر کلاس باقاعدہ شروع بھی کی تو نیٹ پرابلم وغیرہ، یہ جو ہے اس وجہ سے اتنے دن ہو گئے، تو شیخ ناگور بی نہیں ہے، اسی طریقے سے آفرین بہن نہیں ہے، طاہرہ شیخ نہیں ہے، علینا نہیں ہے، اور بھی گلستہ شیخ نہیں ہے، اور بھی بہنیں نہیں ہیں، تو صرف میں چلیے اس سلسلے میں تو کل مشورہ کر لوں گا، لیکن آج کلاس کے طور پر صحابہ اکرام سے متعلق ایک عقیدہ میں نے پڑھایا تھا، اور اس کو میں صرف دہرا دیتا ہوں، صحابہ اکرام کے بارے میں عقائد متعلق عقیدے میں یہ بات آئی تھی کہ صحابہ اکرام معیار حق ہیں، شان صحابہ قرآن سے ثابت ہے، سورہ فتح آیت نمبر 29 میں ہے، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، پوری آیت ہے وہ، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کافروں کے مقابلے میں بڑے سخت ہیں، آپس میں رحم دل ہیں، کافروں کے مقابلے میں بڑے سخت ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ انسانیت ان کے اندر نہیں تھی، نہیں، بلکہ وہ کافر مراد ہیں جو مسلمانوں کے مقابل میں آ کے لڑتے ہیں، اور مسلمانوں کو بلا وجہ ان پہ ظلم و زیادتی کرتے ہیں، ٹیررسٹ، دہشت گرد ٹائپ کے، تو ان کو تو بھائی ان کا مقابلہ کیا جائے گا، ان کو بریانی بیٹھال کے تو نہیں کھلائی جائے گی نا، تو صحابہ اکرام کے بارے میں بتایا جو لوگ پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں وہ کافروں کے مقابلے میں بڑے سخت ہیں، آپس میں بڑے رحم دل، ایک دوسرے کے لیے بڑے رحم دل ہیں، تم انہیں دیکھو گے کہ کبھی رکوع کر رہے ہیں اور کبھی سجدے کر رہے ہیں، غز
अल्लाह ताला के फजल और खुशनूदी की तलाश में लगे हुए, उनकी पहचान की अलामतें सजदे के असर से उनके चेहरों पर मौजूद है। ये हैं उनके औसाफ जो तौरात में मौजूद है, और इंजील में उनकी मिसाल यूं दी गई है जैसे एक खेती हो जिसने पहले अपनी कोंपल निकाली हो, फिर उसको मजबूत किया हो, फिर वो मोटी हुई हो, फिर अपने तने पर यूं खड़ी हो के काश्तकार यानी किसान उससे खुश होते हैं, ताकि अल्लाह उनकी तरक्की की वजह से काफिरों का दिल जलाए। ये लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, अल्लाह ताला उनसे मगफिरत और बड़े अजर का वादा फरमा लिया है। तो ये शान साहबा में सूरे फतह की आयत नंबर 29 नाजिल हुई। इससे साहबा के म्यारे हक होने का अकीदा साबित होता है। दूसरा, सहाबा ये प्लूरल है और सहाबी एक, सहाबी एक, सहाबा बहुत सारे, ये मैस्कुलाइन फेमिनाइन सहाबी यह, और बहुत सारी हो तो सहाबी यात, सहाबी और सहाबी और सहाबी यह किसे कहते हैं? वो मोमिन मर्द या वो मोमिन औरत जिन्होंने प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना पाया हो और आप पर ईमान लाए और आपकी सुहबत पाई और ईमान ही पर उनका खात्मा हुआ, उनको उन खुशनसीब मर्दों को सहाबी और सहाबा, और उन खुशनसीब औरतों को सहाबिया और सहाबियात कहते। सहाबी एक है तो उनके आगे जब सहाबी का नाम लिया जाए तो रजी अल्लाह अनहु लगाते, नबी का नाम आए, हमारे नबी के अलावा और नबी हैं आदम से लेकर ईसा अलैहि सलातु वसलाम तक, जो 25-26 नबियों का जो जिक्र कुरान में और हदीस में आया है, उन नबियों के नाम पर पढ़ने पर या बोलने पर अलैहि सलाम कहना चाहिए, जैसे आदम अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम। तो हमारे नबी से पहले जो पैगंबर और नबी और रसूल आए उनके नाम लेने के साथ हमें अलैहिस्सलाम लगाना चाहिए, और प्यारे आका का नामे नामी इसमें गिरामी आए तो पढ़ने वाले को सुनने वाले को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना चाहिए। इसे दुरूद कहते हैं, मुख्तसर सा दुरूद है। इसी तरीके से जब सहाबा का नाम लिया जाए या सहाबा का नाम हम पढ़ें या लिखें तो उसके आगे रजी अल्लाहु अनहु लगाते। एक मर्द है, मर्द सहाबी का जिक्र है तो रजी अल्लाहु अनहु, या मर्द सहाबाओं का जिक्र है तो रजी अल्लाहु अनहुम, बहुत सारों के लिए अनहु, और सहाबिया औरत जैसे हजरत फातिमा रजी अल्लाहु अनहा, और हालत, और बहुत सारी सहाबियात हैं जैसे फातिमा, रुकैया, उम्मे कुलसुम, ज़ैनब रजी अल्लाहु अनहुन्ना, अनहुन, दो सहाबिया हैं या दो सहाबी हैं, दोनों के लिए रजी अल्लाह अनहुमा है। ये आपने समझ लिया तो आप समझिएगा, ये तो शान सहाबा कुरान करीम की जबान से पता चला। सहाबा इकराम की शान अहदीस से कैसे साबित है? सहाबा इकराम को प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्काई और आसमान में चमकने वाले स्टार्स और सितारों के मानंद फरमाया। हदीस है, अन उमर इब्न अल खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اصحابك النجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم। मिश्कात शरीफ की यह हदीस है, पेज नंबर 554। इसका तर्जमा यह है कि हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
कि मेरे सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम सितारों के मानिंद हैं, तुम उनमें से जिसकी पैरवी करोगे हिदायत पाए। यहां पर एक लफ्ज है, एक होता उमर और एक होता अम्र, दोनों साहबी, एक उमर भी एक और अम्र भी, इसमें दोनों में फर्क समझ लीजिएगा। ये आपकी स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है, ये आइन मीम रा उमर, आइन मीम रा अम्र, दोनों, लेकिन दोनों में फर्क है। जिसके आगे वाव लगा होता है, आइन मीम रा वाव जो लिखा होता है, ये वाव इस बात की अलामत है कि आइन पे जबर पड़ना है, और ये अम्र क्या है, अम्र, और जहां वाव ना हो उसको आइन मीम रा उमर पढ़ना है। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला, हजरत अम्र बिन आस रजी अल्लाह तआला, या हजरत उमर बिन खत्ताब अल्लाह के रसूल के सबदी हैं, क्योंकि नहीं सुसर है, क्योंकि हजरत अल्लाह के हजरत उमर रजी अल्लाह तआला की बेटी हजरत हफ्सा प्यारे आका की अजवाज मुतहरात उम्महातुल मोमिनीन में से एक है। तो इस एतबार से हजरत उमर रजी अल्लाह तआला, उमर बिन खत्ताब जिनका नाम है, ये प्यारे आका के सुसर हैं, और हजरत अम्र बिन आस ये दामाद, हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अनहा के शोहर। बहरहाल तो मैं कह रहा था कि सहाबा इकराम के मुतालिक अकीदा, एक तो कुरान से और हदीस से दोनों तरीके से समझ में आ गया, अब सहाबा इकराम से रजी अल्लाह अन्हुम के मुतालिक अकीदा, ये सहाबी उस शख्स को कहते हैं जिसको हालत ईमान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत हासिल हुई हो और उसी हालत पर उनकी जिंदगी का खात्मा हुआ हो। सहाबा इकराम मियारे हक व सदाकत है, यानी वही अकायद और वही आमाल बारगाह इलाही में मकबूल होंगे जो सहाबा रदी अल्लाह ताला अन्हुम के अकायद और आमाल के मुताबिक होंगे। सहाबा इकराम हर किस्म की तनकीद से बालक है, उनके उनके किसी अमल पर उंगली नहीं उठाई जाएगी, तनकीद नहीं की जाएगी, कब्र और आखरत के हर किस्म के आजाब से वो महफूज हैं। क्योंकि क्यों, इसलिए कि प्यारे आका की जबान से उनको ये गोल्ड मेडल मिला रजी अल्लाह अन्हु व रजू अन, इसके माने ये कि अल्लाह उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी, और अल्लाह अगर किसी से एक लम्हे के लिए भी राजी हो जाए तो समझ लिया जाए कि अल्लाह उसकी पूरी लाइफ से राजी है। कोई ये कह सकता है कि प्यारे आका की जबान से रजी अल्लाह अन्हु का जो गोल्ड मेडल मिला कि अल्लाह उनसे राजी हो गया, वो अल्लाह से राजी हो गए, तो उसके बाद सहाबा इकराम से गुनाह हुए, हो सकता है अल्लाह ने जो है सिर्फ उसी वक्त रदा। तो उसका जवाब ये कि अल्लाह का इल्म हमारी तरीके से नहीं, हमारा इल्म क्या है, पास्ट है जो गुजर गया, प्रेजेंट है जो चल रहा है, फ्यूचर जो आएगा जिससे हम वाकिफ नहीं। अल्लाह का इल्म मखलूक की तरह नहीं, अल्लाह जो कुछ हो चुका है या जो कुछ होगा या जो कुछ हो रहा है वो अल्लाह का सब का इल्म प्रेजेंट है, हाल थाली में रखे हुए और तसले में रखे हुए और प्लेट में रखे हुए चावल जिस तरीके से देखने वाले के सामने होते हैं, इसी तरीके से पूरी दुनिया और दुनिया में जो कुछ हो रहा है या जो कुछ होगा वो अल्लाह के सामने सब मौजूद है। अल्लाह के लिए कोई भी फ्यूचर नहीं, अल्लाह का सब इल्म प्रेजेंट है। तो अल्लाह अगर किसी बंदे से या किसी बंदी से लम्हे भर के लिए भी, पल भर के लिए भी राजी हो जाए तो समझ लिया जाए कि अल्लाह उसकी पूरी लाइफ से खुश हो। बहरहाल तो सहाबा इकराम कब्र और आखरत के हर किस्म के आदाब से महफूज हैं, महफूज हैं, सेफ हैं, वो मासूम नहीं, अलबत्ता महफूज जरूर है। दो लफ्ज, मासूम और महफूज, यानी सहाबा इकराम महफूज हैं, मासूम नहीं है, यानी उनकी हर किस्म की खता बख्श दी गई। खता तो होगी, गुनाह तो हुआ है, लेकिन जो गुनाह जो खता हुई है वो अल्लाह ने बख्श दी और वो यकीनी तौर पर जन्नती हैं। तो
तो सहाबा महफूज अनिल खता है, खता माने गुनाह, और मासूम अनिल खता नबियों की जमात, नबियों और रसूलों की जमात मासूम अनिल खता है, और सहाबा महफूज अनिल खता है। मासूम अनिल खता का मतलब ये है कि अल्लाह अपने नबियों से और रसूलों से गुनाह होने ही नहीं देता, और महफूज अनिल खता का मतलब जो कि सहाबा कराम, महफूज अनिल खता का मतलब ये कि सहाबी से गुनाह तो हो जाता है लेकिन अल्लाह ताला उनके नामे आमाल में उस गुनाह को बाकी नहीं रहने देता बल्कि माफ फरमा दे। तो महफूज अनिल खता और मासूम अनिल खता का मतलब समझ गए। अब समझिएगा कि तीन लोग जिनके जिनके कोई अमल नहीं लिखे जाते, यानी किरामन कातिबीन जो बैठे हुए, राइट का लिखने वाला नेकियां लिखता है, लेफ्ट का जो है बुराइयां बदियां लिखता है, लेकिन नेकी करने वाला इरादे पर ही लिख लेता है उसका सवाब शुरू हो जाता है, बुराई को लिखने वाला फरिश्ता जो है बुरा बंदे या बंदी के गुनाह या बुराई करने के बाद भी नहीं लिखता बल्कि पल दो पल इंतजार किया जाता है कि हो सकता है ये बंदा ये बंदी अल्लाह के डर से तोबा करे। बहरहाल तो ये दोनों फरिश्ते हैं जो किरामन कातिबीन हैं, जिनकी ड्यूटी असर और फजर में तब्दील होती है। ये जो मैंने बताई ये तफसीलात बता चुकी हूँ बहुत मुख्तसर तौर पर। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया तीन लोग ऐसे हैं जिनकी कोई गलती किरामन कातिबीन नहीं लिखते, कोई भी काम नहीं लिखते। एक तो पागल, पागल दीवाना कुछ भी करे उसका कोई अमल नहीं लिखा जाता क्योंकि बेचारा अकल से अकल ही नहीं है उसके पास। दूसरा भूल से बंदे मोमिन कुछ भी कर जाए उसका उसका गुनाह नहीं लिखा जाता, भूल माफ। तीसरा मासूम बच्चा हो, सिबियान जिसको बच्चों को हम कहते हैं मासूम बच्चे, मासूम बच्चे, बच्चा लड़का हो या लड़की, बालिग होने से पहले पहले अगर वो अल्लाह के हुक्मों के खिलाफ, नबी के तरीकों के खिलाफ, शरीयत के खिलाफ कोई ऐसा काम कर दे जो यकीनन गुनाह है लेकिन वो गुनाह उनके नामे आमाल में नहीं लिखा जाए। हाँ अगर छोटे बच्चे मासूम बच्चे और बच्चियां नेक अमल करते हैं अच्छे काम करते हैं तो उनका सवाब भी माँ बाप को तरबियत की वजह से मिल जाता है, और अगर माँ बाप की तरबियत अच्छी न करने की वजह से बच्चे किसी गुनाह का शिकार हो जाते हैं, गुनाह कर बैठते हैं, तो बच्चों के नामे आमल में तो नहीं लिखा जाएगा लेकिन जो है उनके माँ बाप को सही तरबियत न करने की वजह से उनकी गिरफ्त होगी। बहरहाल तो सहाबा इकराम में अफजल तरीन सहाबा जो हैं सब नबी के बाद अगर हैं तो सहाबियत में सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला इनके बारे में कुरान करीम की सूरह तौबा आयत नंबर 40 में आया, क्या आया है, इल्ला तंसुरूहु फकद नसरहुल्लाह इज अखरजहु अल्लजीन कफरू सानिया सनैन इज हुमा फिल गार इज यकूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। तर्जुमा है अगर तुम उनकी यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद नहीं करोगे तो उनका कुछ नुकसान नहीं, इसलिए कि अल्लाह ने उनकी मदद उस वक्त भी की है जब उनको काफिरों ने ऐसे वक्त मक्का मुकर्रमा से निकाला था जब वो दो आदमियों में से दूसरे थे, जब वो दोनों गार में थे, जब वो अपने साथी को ये कह रहे थे कि गम ना करो अल्लाह हमारे साथ है, चुनाचे अल्लाह ने उन पर अपनी तवज अपनी तरफ से सुकून कल्ब नाजिल फरमाया। बहरहाल इस आयत से ये पता चला कि सहाबा इकराम में से हज़रत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला वो अकेले और वाहिद सहाबी हैं जिनके लिए कुरान ने लफ्ज़ साहब यानी सहाबी का इस्तेमाल फरमाया, इसलिए जो सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला की सहाबियत का इनकार करे वो काफिर, शिया जो है पंजतन पार बाद बाकी के सबका इनकार करते हैं, सिद्दीक अकबर को हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को नाऊज़ बिल्लाह
गासिब कहते हैं। तो जो हजरत अबू बकर सिद्दीक की सहाबियत का इनकार करे वो मोमिन नहीं हो सकता, काफिर हो जाएगा। इस सूरह तौबा की आयत में वो वाकया बयान किया जो हिजरत से पहले, हिजरत के मौके पर, जब प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों रात अबू बकर को हिजरत के लिए कहते हैं, और फिर हजरत अबू बकर और आप गारे सौर, एक गारे सौर एक गारे हिरा, नबुवत से पहले आप अपनी तनाइयां ज्यादातर गारे हिरा में गुजारा करते थे, और कुरान की वही सबसे पहले वही पर नाजिल हुई गारे हिरा। गारे सौर उस गार को कहते हैं जिसमें हिजरत के मौके पर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला ने और प्यारे आका ने वहां 3 दिन कयाम किया, जबकि मक्का के लोग जो आपके जानी दुश्मन थे आपको बुरी तरीके से तलाश कर रहे थे, मक्का के हर रास्ते पर वो बैठ गए थे, और नाऊद बिल्ला उनका इरादा ये था कि हम मोहम्मद को जहां देखेंगे खत्म कर देंगे, बल्कि न सिर्फ इरादा था बल्कि ये ऐलान किया गया था कि जो नाऊद बिल्ला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर लाएगा उसको 100 ऊंट इनाम दिए जाए। लेकिन अल्लाह के रसूल और हजरत अबू बकर गारे सौर में पनाह लिए, और उसमें कबूतर ने अंडे दिए, मकड़ी ने जाला तना, काफिर जो है भटक गए। लेकिन वो गार ऐसी थी जो ऊपर से खुली हुई थी, तो काफिर जो है ऊपर चढ़ गए, और हजरत अबू बकर ने नीचे से देखा, पांव दिखे, अल्लाह के रसूल से कहा, अल्लाह के रसूल ये तो आप देख लेंगे, ये तो आप देख लेंगे, क्योंकि ऊपर जो बंदा खड़ा है वो अगर नीचे अपने पांव की तरफ देखे तो नीचे जो भी मौजूद है वो उनको नजर आ जाएगा। इसी को बताया इज हुमा फिल गार, जबकि वो दोनों के दोनों गार में थे। गार से मुराद कुरान करीम की इस आयत में गारे सौर है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया था ला तहजन इन अल्लाह माना, गम ना करो, अल्लाह हमारे साथ। लिहाजा साहबा में सबसे आला दर्जा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला का है। ये भी आपके ससुर थे, क्योंकि इनकी बेटी हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा आपकी अजवाज मुतहरात उम्महातुल मोमिनीन में से वो ज़ौजे मोहतरमा है जिनकी वजह से उम्मत को बहुत सारे मसाइल मिले, जिनकी वजह से अल्लाह ताला ने कुरान करीम में उनकी पाक दामनी का इजहार फरमाया, जिनको उससे बे इंतहा मोहब्बत प्यारे आका को थी, जो आपकी सिर्फ वाहिद कुंवारी बीवी यही थी। चुनाचे हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की शान में हदीस है, प्यारे आका ने दुनिया से जाते वक्त फरमाया था मैंने सबके हक अदा कर दिए सिवाय अबू बकर के, सबके एहसानों का बदला दे दिया लेकिन अबू बकर के एहसान का बदला मैं नहीं दूंगा बल्कि अल्लाह देगा। तो अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु की शान ये है। सुन्नत नबी और सुन्नत खुलफाए राशिदीन को थामने का हुक्म भी हदीस में मिलता है। सुनन अबू दाऊद की बड़ी हदीस है, उसका मैं तर्जमा पढ़ता हूँ। हजरत इरबाज बिन सारिया रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक दिन नमाज पढ़ाई, फिर हमारी तरफ मुतवज्जे हुए और हमें निहायत मौसिर अंदाज में नसीहत फरमाए जिससे हमारी आंखों से आंसू जारी हो गए। साहबी कह रहे हैं अल्लाह के रसूल ने बहुत रिक्कत आमेज नसीहत फरमाई, उस नसीहत को सुनकर हम सब सहाबा की आंखों से आंसू जारी हो गए और दिलों में ये खौफ पैदा हो गया कि एक शख्स ने अर्ज किया है अल्लाह के रसूल मालूम होता है कि ये तो अलविदाई तकरीर है, ये तो अलविदाई नसीहत है, इसलिए आप हमें क्या वसीयत फरमाते, हमें ऐसा लग रहा है जैसे कि अब आपका और हमारा अलविदा का टाइम आ गया है, रुख्सती का टाइम आ गया है, तो आप हमें कुछ वसीयत फरमा दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैं तुमको वसीयत करता, वसीयत कहते हैं दुनिया से जाते वक्त किसी चीज पर अमल करने का हुक्म दिया जाए उसको वसीयत कहते हैं। तो प्यारे आका ने फरमाया मैं तुमको वसीयत करता हूं कि अल्लाह ताला से डरते रहो और तुमको
यानी मुसलमान अमीर की इताअत का हुक्म देता, तुम में से जो अमीर हो जाए, चाहे उसकी जात कोई भी हो, कास्ट कोई भी हो, मुसलमान अमीर किसी जमात का हो जाए तो उसकी इताअत करो और उसकी बातों को सुनकर उस पर अमल करने की वसीयत करता हूं। अगरचे वो अमीर अमीर और खलीफा क्या हो, हबशी गुलाम ही क्यों ना हो, तुम में से जो शख्स मेरे बाद जिंदा रहेगा वो बहुत सारे इख्तलाफ देखेगा, ऐसे वक्त में तुम मेरी सुन्नत और मेरी हिदायत याफ्ता खुलाफाए राशिदीन की सुन्नत को लादिम पकड़ना और उस पर मजबूती से कायम रहना और दीन में नई नई बातें यानी नए अकीदे और नए अमल पैदा करने से बचते रहना, इसलिए कि हर नई बात बिदअत है और हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही दोजख में ले जाने वाली है। लिहाजा इस हदीस से क्या साबित हुआ, इस हदीस से ये हुआ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस उम्मत के खलीफा अव्वल पहले खलीफा और बाइत्तिफाक़े राय बगैर किसी फसल के बगैर किसी प्यारे आका और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में कोई फर्क नहीं, प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर के दरमियान कोई फासला और फर्क नहीं है, तो खलीफा अव्वल बिला फसल हजरत अबू बकर सिद्दीक, दूसरे खलीफा हजरत उमर फारूक, तीसरे खलीफा हजरत उस्मान गनी और चौथे खलीफा हजरत अली मुर्तजा रदियल्लाहु ताला अन्हुम अन्हुम है। इन चारों को खुलफाए राशिदीन कहते हैं, खुलफाए राशिदीन खलीफा की जमा है खुलफा। तो खलीफा अव्वल कौन थे, अबू बकर। खलीफा साली खलीफा दौम कौन थे, हजरत उमर। खलीफा सालिस कौन थे, हजरत उस्मान गनी। खलीफा चारों कौन थे, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु। और इन चारों को क्या कहते हैं, खुलफाए राशिदीन। और उनके जमाने को और इनके खिलाफत को जमाने खिलाफत को खिलाफत राशिदा का दौर कहते हैं। तो खुलफाए राशिदीन किसे कहते हैं, चार यार को, और खिलाफत राशिदा किसे कहते हैं, इन चार अजीम तरीन सहाबा के खिलाफत का जो जमाना है उस जमाने को खिलाफत राशिदा का दौर कहते हैं। लिहाजा आयत में हजरत उमर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु का खलीफा जिसमें खिलाफत का वादा है वो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु से शुरू होकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु पर खत्म हो गए। लिहाजा दौरे खिलाफत राशिदा से मुराद खुलफाए अरबा यानी चार खुलफा का दौर है। समझ में आ गया। अब मकाम सहाबा, अम्बिया के बाद नबियों और रसूलों के बाद इंसानों में आला तरीन दर्जा सहाबा इकराम रजी अल्लाह अनहुम का है और कुरान करीम में अहले ईमान की जिस कदर सिफात कमाल का जिक्र आया है उनका अव्वलीन और आला तरीन मिसदाक सहाबा इकराम। जहां भी ईमान वालों की सिफात और खूबियों का जिक्र कुरान करीम में आया है उनसे मुराद सहाबा इकराम रजी अल्लाह अनहुम की जमात है। फिर सहाबा इकराम के दरमियान भी मर्तबों की तरतीब है, कौन से सहाबा सबसे अफजल है, चुनाचे तरतीब ये खुलाफाए राशिदीन खिलाफत के तरीकों पर, यानी सबसे पहले अबू बकर, उनके बाद सबसे नबियों के बाद अबू बकर, सहाबा सहाबाओं में अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, अशरे मुबशरा। इन चार खुलाफाए राशिदा अरबा के बाद जो है अशरे मुबशरा, अशरे मुबशरा उन दस खुशनसीब सहाबा को कहते हैं जिनको प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में रहते हुए जन्नत की बशारत दी, जन्नत की बशारत इनको मिली, उनको अशरे मुबशरा कहते हैं। अशरा के माने आते हैं दस के, अशरन के माने दस के आते हैं। अशरे मुबशरा दस खुशखबरी पाने वाले सहाबा इकराम, यानी वो सहाबा रजी अल्लाह अनहुम जिन्हें जिंदगी में ही जन्नत की बशारत दे दी गई। कौन कौन से, उनमें हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, हजरत उमर हैं,
हजरत उस्मान गनी हैं, हजरत अली हैं, चारों खलीफा हैं। पांचवे हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह हैं, हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह अनहु हैं, हजरत जुबैर बिन अव्वान रजी अल्लाह अनहु हैं, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह अनहु हैं, हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अनहु हैं, हजरत सईद बिन जैद रजी अल्लाह ताला अनहु हैं, हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह अनहु। ये दस सहाबा अशरे मुबशरा कहलाते हैं। दूसरे नंबर, तीसरे नंबर पर असहाबे बदर, यानी इस्लाम की पहली और अजीम लड़ाई गजवाए बदर में शरीक होने वाले 313 सहाबा जिन्हें असहाबे बदर कहते हैं। फिर उसके बाद असहाबे बैतुल रिजवान, फिर फतेह मक्का के वक्त मौजूद जो सहाबा इकराम थे उनका दर्जा है, फिर वो सहाबा जो फतेह मक्का के बाद इस्लाम लाए। पूरी उम्मत के लिए सहाबा इकराम मियारे हक व सदाकत है, यानी जो अकायद और मसाइल सहाबा इकराम के अकायद और मसाइल के मुताबिक हों वो हक है, और जो उनके मुताबिक ना हो वो बातिल और गुमराह ही गुमराह हैं। बहरहाल ये चीजें सहाबा इकराम से मुतालिक मैंने बताई। अब नेक्स्ट क्लास में शान अहले बैत से मुतालिक गुफ्तगू होगी। आपको कुछ पूछना हो तो पूछ लीजिएगा। तस्नीम फातिमा आ गई माशाल्लाह, कब क्लास को कब जुड़ी हैं आप क्लास में? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माफी चाहती हूँ, दरअसल आज मुझे नमाज में देर हो गई थी किसी वजह से, तो मैं पहले नमाज अदा कर रही थी इसलिए क्लास ज्वाइन करने में देर हो गई। कोई बात नहीं, माफी मांगने की शर्मिंदा करते हैं आप लोग जो है, माफी माफी के अल्फाज। लेकिन बहुत दिन बाद क्लास हुई, क्लास करनी थी। मैं दरअसल पूरी क्लास सुन नहीं पाई, बस आखिर के ही मैंने चंद कलमात आपके सुने हैं, तो सवाल तो मेरा भी कोई नहीं है, इंशाल्लाह वीडियो देख लूंगी। वो सवाल होगा तो जो भी चीजें बताई है ना वो पहली क्लासों में ले ली गई है। मैंने बस एक क्लास में सबक में एक ताल्लुक और तरतीब कायम रहे इसलिए वहां से लिया है। तो आपकी जितनी भी छूटी है वो चीजें तकरीबन आपको बताई जा चुकी थी। चलिए जजाक जी। फिलहाल तो मेरा कोई सवाल नहीं है। कनीज ज़ैनब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब, वो हफ्ते में कितनी क्लासें होंगी? हफ्ते में कितनी क्लासें होंगी? अच्छा, आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं ये आपसे सवाल ये करना चाह रहा हूँ, अब तक तकरीबन कितनी क्लास हो गई, काउंट किया आपने, आपके शुमार में है? आई थिंक 24-25 क्लासें होंगी। 24-25 क्लासें? मेरे मेरे तो 38 क्लासें हो जाना चाहिए, 38-40। मुफ्ती साहब मैंने लिखा हुआ है, थोड़ा सा वक्त कर दे तो मैं देख के बता सकती। अच्छा अच्छा, तो ऐसा कीजिएगा, देखिए मुझे अब वो समझ लीजिएगा, आप अपने सवाल का जवाब समझिए। मुझे एम कासमी साहब ने ये हुक्म दिया है कि मुफ्ती साहब सिक्स मंथ वालों की क्लास बहुत लेट होती जा रही है। एक तो पूरा रमजान का महीना गुजरा और खुद जो है आज भी 25 शब्बाल है, यानी ईद का महीना भी गुजर गया तकरीबन, तो आप इनकी क्लास को पर डे कर दीजिए। हफ्ते में सिर्फ आप संडे और फ्राइडे को छोड़कर जो 5 दिन बचे हैं तो 5ों दिन क्लास कर दीजिएगा। अच्छा, उन्होंने हुक्म दिया तो उनके हुक्म पर सरखम है, लेकिन सोच ये रहा था कि पहले आपसे भी रजामंदी ले ली जाए, आपसे राय ले ली जाए, राय को थोपना गलत होगा। अब आप बताइए, मेरी बात नहीं समझे आप सब लोग? नहीं मुफ्ती साहब, समझ तो गए हैं आपकी बात। तो आपको जो सहूलत हो वो कराइए, क्योंकि 80 क्लास होनी है तस्नीम फातिमा आपकी, कितनी? तो मुफ्ती साहब कम से कम आधी क्लासेस तो रह गई है हमारी अभी। जी आपकी शादी भी होगी ना? जी करीबन मेरे हिसाब से 30 क्लासेस हुई है। मैं अच्छा, मैं कुछ बीच में छूट गई है मुझसे। अच्छा तो 80 क्लासें होनी है, कितनी? 80। अजीब बात यह है कि क्लास में ये 80 क्लास होनी है आपकी, तो मुझसे तो ये हुक्म दिया गया पर डे लिए जाए सिवाय फ्राइडे में और संडे को छोड़कर। दूसरी बात अर्ज ये करनी है कि हम उधर क्लास चल रही थी, रमजान अल मुबारक का महीना आ गया,
तो रमजान से रिलेटेड बातें आ गई थी। अब चूंकि फिर शव्वाल खत्म होने वाला है, ज़िलहिज्जा लग जाएगा और ज़िलहिज्जा के बाद ज़िलहिज्जा आ जाएगा, तो सोच रहा था कि कुर्बानी से मुताल्लिक, कुर्बानी के फजाइल, उसके मसाइल, उसके उसमें कोताही करने पर जो वईदे हैं वो, और अशरे ज़िलहिज्जा की क्या फजीलत है, इस सिलसिले में बता दूं। तो बहरहाल आपके आपसे ही मशवरे लिए बगैर कुछ नहीं करूंगा मैं। एक तो इस चीज पर मशवरा देना कि पर डे क्लास हो जाना चाहिए या नहीं, अभी नहीं कल सोच के बता दीजिएगा। दूसरा, ये कुर्बानी से रिलेटेड मसाइल को छेड़ा जाए या छोड़ा जाए। आप ये कहेंगे कि आप मुख्तार हैं, आपको कुछ में करना चाहिए, लेकिन मेरी आदत ही है कुछ के मैं जो है वो चीज ज्यादा पढ़ाने में यकीन रखता हूँ जिसमें सामने वाले को दिलचस्पी हो और सामने वाले को वक्त पे पढ़ाई गई या बताई गई चीज ज्यादा समझ में आ जाती है। इसके बिलमुकाबिल वक्त के बाद या वक्त से पहले कोई बात बताई जाए तो वो ना तो अच्छी तरीके से समझ में आती है और ना ही दिमाग में बैठती, लेकिन वक्त पर कोई बात बता दी जाए तो वो समझ में भी आ जाती है और दिमाग में बैठ भी जाती है। नहीं, तो ये दोनों चीजें आपको जरूर बताएं। मुफ्ती साहब, मेरी राय तो ये है कि आप कुर्बानी के मसाइल का भी जिक्र जरूर करें क्योंकि बहुत अहम मसला है और हम सब से दो चार होते हैं और छोटी सी कोताही ऐसी होती है। ग्रुप में, ग्रुप में पूछ लीजिएगा, कल जो है कल इतना टाइम मिलेगा सुबह में, ग्रुप में राय ले लीजिएगा। हमारा ग्रुप तो बहुत जी इंशाल्लाह मतलब खामोश था 6 मंथ।